तो आज हम देखेंगे कि थोपना को इंग्लिश में क्या कहते हैं तो थोपना को अंगरेजी में इंपोज या फोर्स कहा जाता है For example, उसने मुझ पर अपनी राय थोपी He imposed his opinion on me सरकार ने नए कानून को लोगों पर थोपा The government imposed the new law on the people So, this is the meaning of थोपना तो अपना को इंग्लिश में कहते हैं impose or force आज की वीडियो में बस इतना ही Thank you for watching this video, please like, share and subscribe